प्लीज मुझे फ्यूचर में जाना है। फाइनली मैं फ्यूचर में आ गई। 2035 तो बहुत ही ज्यादा कूल होगा। भाई लोग मुझे पता नहीं चलता कि ये दीदी कौन से यूनिवर्स में रहती है भाई। ऐसे ही अगर बोल बोल के 2035 में जा सकते तो मैं कब तक चला जाता भाई, क्योंकि मैंने तो शादी करने के लिए 2035 कितने देर से सोच रखा हूँ। क्या बात करते और क्या कोई और तरीका स्कूल जाने का, क्योंकि मुझे हाइट से डर लगता है। दीदी उससे ज्यादा डर तो हमको आपके वीडियो से लगता है, लेकिन हमने कुछ बोला आपसे शिकायत की, लेकिन आप क्यों शिकायत कर रहे हो? ये बड़ी अच्छी बात कही आप।